अस्सलाम वालेकुम जी। दिस इज़ डॉक्टर नुमान शाहिद, आपका भाई, आपका दोस्त। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और आज का दिन आपका बहुत अच्छा जा रहा होगा। आज जो टॉपिक मैं आप लोगों के पास लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ कॉन्स्टिपेशन एंड हिकअप्स, यानी कि कब्ज़ और हिचकी का लग जाना। मैं हमारी रोज़मर्रा की रूटीन में प्रैक्टिस में बहुत से पेशेंट ऐसे आते हैं जिनको कॉन्स्टिपेशन का इशू होता है और वो बड़े सख्त इस चीज़ से तंग होते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिपेशन को कि ये क्या वजूहत है जिसकी वजह से ये होती हैं। सबसे मेन वजह तो ये है कि मैदे वाली चीज़ें ना आप लोग खाएं। लोग मैदे वाली चीज़ खाते हैं, प्रॉपर डाइट नहीं लेते, वॉक नहीं करते, जिसकी वजह से मैदा डिस्टर्ब हो जाता है, वो गैसेस बनाने लग जाता है, उनको कॉन्स्टिपेशन का मसला आ जाता है। तो सबसे पहले तो आपने मैदे वाली चीज़ें नहीं लेनी, बादी चीज़ें नहीं लेनी। कोशिश करें कम से कम आप रेड मीट लें, ग्रीन वेजिटेबल्स लें, खाने के साथ सलाद को अपने मस्ट कर दें, फ्रूट रूटीन में आप लोग खाया करें। ये आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ग्रीन सैलेड का जो फ़ायदा आपको होगा, आपका स्किन जो है वो फ्रेश रहेगी, आप यंग जवान नज़र आएंगे और ग्रीन वेजिटेबल्स के बहुत से फ़ायदे हैं। और इसमें जो हम रूटीन में बेस्ट मेडिसिन जो यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं नेस्ट वेमिका। ये हमारी रोज़ की तकरीबन प्रैक्टिस में ये चीज़ आती है कि नेस्ट वेमिका के रिज़ल्ट जो है वो बहुत अच्छे हैं इसमें। उसके अलावा आप रात को सोने से पहले दूध में 1 चम्मच इसबगोल ले सकते हैं। आपको ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन है तो नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, चाय बिल्कुल ना पिएं, कहवे का यूज़ करें। अपनी डाइट और लाइफस्टाइल को आप बेहतर करेंगे तो आप बहुत सी मेडिसिन से बच जाते हैं, लेकिन इसके लिए बेस्ट मेडिसिन जो है वो नेस्ट वेमिका है। इसी तरफ हम आते हैं हिकअप्स की तरफ। हिकअप्स आने की कई रीजंस होती हैं कि जब आपको स्ट्रेस एकदम हो जाए उसकी वजह से भी हिकअप्स आ सकते हैं। आप किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और आप प्रेशर में आ रहे हैं, उसकी वजह से भी हिकअप्स आने लग जाते हैं। मसल्स की भी इंट्रैक्शंस होती हैं कि आपको प्रॉपर ऑक्सीजन कम हो गई है और कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा हो गया है, तो उसकी वजह से भी आपको हिकअप्स आने लग जाते हैं। तो हिकअप्स के लिए जो बेस्ट मेडिसिन हम जो अपनी रोज़मर्रा की प्रैक्टिस में लेकर आते हैं वो आती है जिनसिन क्यू में। ये मेडिसिन है, बहुत अच्छी मेडिसिन है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। इसके अलावा अगर आपको हिकअप्स एकदम आना शुरू हो गए और आप घर पे हैं तो कोशिश करें कि ठंडा पानी लेके उसके सिप्स लें। अगर उससे आराम नहीं आ रहा तो थोड़ी सी चीनी लेके वो मुंह में आप डाल लें, उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये थोड़ी सी मैं देसी रेमेडीज़ भी आपको साथ बताता हूँ कि घर में किस टाइम मेडिसिन नहीं मुयस्सर या घर में कोई मेल नहीं है जो बाहर से मेडिसिन ला सकता है, तो आपने एकदम क्या इस्तेमाल करना है। इसके अलावा स्पाइसी फूड को अवॉइड करें जितना आप कर सकते हैं, क्योंकि हिकअप्स और जो कॉन्स्टिपेशन जो दोनों भी अमराज हैं इनमें स्पाइसी फूड का भी बहुत दखल होता है। तो कोशिश करें कि सिंपल ग़िज़ा लें, सादा ग़िज़ा लें, ताज़ी ग़िज़ा लें, ज़्यादा से ज़्यादा कच्ची सब्जियां खाएं जिनमें खीरा है, मूली है, टमाटर है, प्याज है। इसको रोज़मर्रा की अपनी रूटीन में रखें। दूध का इस्तेमाल डेली रूटीन में रखें। ये आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होगा और आपको बहुत फ़ायदा होगा। आज मैंने आपको ये दोनों मेडिसिन बताई हैं हिकअप्स के लिए और कॉन्स्टिपेशन के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे फ़ायदा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी और पसंद लगी है तो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिया हुआ है, आप मुझसे 24/7 कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपका भाई डॉक्टर नुमान हर टाइम आप लोगों के लिए हाजिर है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।